फ्रेंड, मैं ज्योति त्रिपाठी अपने YouTube चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ और मैं आज जा रही हूँ कटहल का दो प्याजा बनाने। देखिए फ्रेंड, हम इसको कुकर में बनाएंगे और कुकर हमने रख दिया है। अभी तेल गर्म हो जाता है तो हम तड़का लगा देते हैं। हमने अदरक और मिर्ची का पेस्ट बनाया है। ये देखिए यहाँ पे अदरक और मिर्ची का पेस्ट बनाया है। ये मसाले हमने भिगो दिए हैं। ये प्याज और कटहल रखा ही हुआ है। अब हम जा रहे हैं इसका तड़का लगाने। हमारा कुकर हो गया है, कुकर गर्म हो गया है और हम जा रहे हैं तड़का लगाने। फ्रेंड, ये हमारा कटहल हम पहले भून लेते हैं इसको अच्छे से, ज़्यादा नहीं, हल्का सा मतलब इसके बाद फिर हम इसमें जब ये अच्छे से भुना जाता है फिर इसको निकाल के फिर तड़का लगाते समय फिर हम मिलते हैं। फ्रेंड, हम कटहल को अच्छे से भून लिए हैं। अब जा रहे हैं तेल डालेंगे। तेल गरम हो जाएगा तो फिर तड़का लगाते हैं। ये हम गोल्डी का हींग है, इतना डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे मेथी। लाल हो गया है जीरा। हम इसमें प्याज को ऐड करेंगे। ये प्याज हम इसमें ऐड करेंगे। प्याज को हमने डाल दिया। देखिए प्याज को हमने डाल दिया है। इसको अच्छे से चला लेती हूँ। इसको हम चला लेते हैं। अच्छे से इसको चला लेते हैं। उसके बाद फिर जब अच्छे से लाल हो जाएगा तब इसमें हम जब अच्छे से भून जाएगा तो इसमें हम अदरक लहसुन और मिर्ची का पेस्ट डाल देंगे। हमने अदरक लहसुन का और मिर्ची का जो पेस्ट बनाया था वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब ये अच्छे से भून जाए तो इसमें हम अपने मसाले ऐड करेंगे। हल्दी, गरम मसाला और गोल्डी का मीट मसाला और घर पे जो हमारे मसाले मम्मी बनवाती हैं वो मसाले डालेंगे। इसमें हमने सब कुछ डाल दिया है। अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। सब अपने मसाले इसमें मैंने ऐड कर दिए हैं। अब हम इसको सीटी लगा देंगे। 6 सीटी लगा के अच्छे से हो जाएगा। 6 सीटी लगाएंगे इसको। जब ये पक जाता है तब हम आपको दिखाते हैं। हमने अपने मसाले सब इसमें ऐड कर दिए हैं। अब इसको हम बंद करके मीडियम फ्लेम पे रख देते हैं। 6 सीटी लगा के तब हम इसको बंद करके फिर हम आपसे मिलते हैं। जब ये अच्छी तरह से पक जाता है तब मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे मेरी कटहल की सब्ज़ी बनी है। कि फ्रेंड, हमारी कटहल की सब्ज़ी, कटहल का दो प्याजा रेडी हो गया है। अब हम इसको रोटी से खाएंगे। सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, अच्छा कमेंट करिए और धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो और अगले ब्लॉग के साथ। शुभ रात्रि।